गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। आज आपका भाई खेलने वाला है इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D गेम। तो गाइस हमारा न्यू अपडेट आ चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारा हाउस जो है उसमें कुछ ज़्यादा चेंजिंग नहीं हुआ है। हमारा जो सीढ़ी था ऊपर चढ़ने वाला वही बस चेंज हुआ है और कुछ चेंज नहीं हुआ है हमारे इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D में। इस वाले हाउस के गाइस आप देख सकते हैं वही वाला हाउस है। अभी हम आपको चीट कोड बताने वाले हैं। आप जैसे ही अपना फ़ोन ओपन करके लिखेंगे 2020, सॉरी गाइस 2020 हम लोग लिख चुके हैं। और यहाँ पर गाइस एंडीवर कार आप आ सकती है। अब देख सकते हैं एंडीवर कार आ गई है। तो गाइस एंडीवर कार आप देख सकते हैं कितना खतरनाक इसका लुक लग रहा है, जैसे स्कॉर्पियो एन साइड के लुक में आप देख सकते हैं गाइस। जो हमारा स्कॉर्पियो एन इसके अंदर सनरूफ भी देखने के लिए मिल जाता है। और आप देख सकते हैं हमारा जो कितना जंप कर रहा है हमारा जो कार है एंडीवर, आप देख सकते हैं। अभी हम चलते हैं गाइस वहाँ की तरफ। तो गाइस अभी हम एयरपोर्ट के नज़दीक में आ चुके हैं। आपको सीधे जाना है और हमारी एंडीवर कार आप देख सकते हैं अगर ये आप देख सकते हैं वही वाला मैप है हमारा, कोई दूसरा मैप नहीं है। और हमारा दूसरा घर आ चुका है, आप देख सकते हैं एकदम घर के सामने गाइस हम लोग आ चुके हैं। यहाँ पे कार पार्किंग के लिए काफ़ी सारी स्पेस दे दी गई है। बाहर से कुछ इस तरीके से जो हमारा घर है गाइस वो लगता है। और हमारा एयरपोर्ट भी नज़दीक ही है, आप देख सकते हैं मैप के जरिए। इसका एंटर करने का गेट गाइस ये आप देख सकते हैं एकदम यहाँ दिया हुआ है। और यह है हमारा बेडरूम। यहाँ पे डियर का फोटो और यहाँ पे एक सीनरी बनी हुई है। और तो गाइस हमारा यहाँ सीनरी है और यहाँ पे डियर है। और हमारी एसी जो है वो 80 पे चल रही है। और यहाँ पे एक एलिफेंट का फोटो लगा हुआ है जिसका दांत भी है। और यहाँ पे एक खतरनाक बिल्ली गाइस आप लोग आप देख सकते हैं। और हमारा हाउस का जो किचन वगैरह है वो भी आप लोग देख सकते हैं, छोटा सा किचन है। ये है हमारा घर टूर गाइस। और बस इतना ही हम लोग का प्रॉपर्टी है। और हमारी एंडीवर कार खड़ी है तो आपको दूसरा दिखाते हैं। तो गाइस अभी हम घर से बाहर निकल चुके हैं और ठीक सामने हमारे आप देख सकते हैं कुछ मैप चेंज होने के कारण यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या बन चुका है एक। अभी तक तो मैं भी नहीं गया हूँ, आपके साथ ही देखूँगा। और भाई यहाँ पे कुछ मुझे समझ नहीं आ रहा है क्या है, काफ़ी सारी जगह है इसके अंदर। और हमारी जो एंडीवर कार है वो काफ़ी अच्छे से चल रही है। कुछ बिल्डिंग टाइप का है गाइस, बट इसको क्या करने का जरूरत है, कुछ तो राज होगा गाइस। तो आप लोग इंडियन बाइक ड्राइविंग से गेवर को जाकर पूछ लीजिएगा। और गाइस अभी हमारी और कुछ है नहीं गाइस इसमें। तो भाई साहब अभी हम लोग आ चुके हैं, आपको सब चीज़ दिखा के अब चीट कोड की बात कर लेते हैं। तो वाइस ये इसका चीट कोड है 2020। फिर से मैं आपको कॉल करके दिखा देता हूँ भाई साहब। आप देख सकते हैं यहाँ पे एंडीवर आ गई। और नेक्स्ट चीट कोड है गाइस हमारा आर्मी टैंक का है गाइस 4040, सॉरी गाइस वाई। अभी आप देख सकते हैं 4040 हम लोग डायल कर दिए यहाँ पे। और जिसको कॉल करेंगे तो यहाँ पे जो है हमारा आर्मी टैंक कुछ बड़ी साइज में आपको दिखा दे। इसके नज़दीक जाएंगे तो आप इसका कलर शायद चेंज नहीं होता होगा, कलर इसका चेंज हो रहा है गाइस। आप देख सकते हैं ब्लैक में कर सकते हैं, ऑरेंज में कर सकते हैं, येलो में, ग्रीन में भी कर सकते हैं, वायलेट, ब्लू, वायलेट, रेड, RGB कलर भी है, मिक्स कलर भी है, वाइट और सब है गाइस। तो गाइस इसको अंदर बैठ चुके हैं। अभी आप देख सकते हैं इस जो हमारा, और यहाँ पे
आप देख सकते हैं गाइस, तोप को ऊपर करने वाला और नीचे करने वाला भी है। और यहाँ पे आप बटन देख सकते हैं, हमारा सारे भी फेंक रहा है हमारा तोप। और एकदम आप देख सकते हैं गाइस, वही इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D है, बस एक अपडेट आ चुका है। ये अपडेट आया है 25 को गाइस, रात के 12 बजे। और आप इसको जाके अपडेट कर लीजिएगा। तो गाइस अभी हम नेक्स्ट चीट कोड बताने वाले हैं आपको। इसका चीट कोड था गाइस 50-50, उसका इंडेवर का था 20-20। अब आप दिखाते हैं हमको 40-40 का, नो गाइस 40-40 नहीं, 50-50 का डायनासोर आएगा गाइस। और इस डायनासोर पे हम लोग राइड भी कर सकते हैं। और ये वही डायनासोर है गाइस जो हम लोग जंगल में मिलता है हम लोगों को। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हम लोग इस पे बैठ जाएंगे। यहाँ पे स्लो चलाने का भी है और यहाँ पे रेस करने का भी है गाइस। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से कंट्रोल होगी, लेकिन ज़्यादा हैंग करती है गाइस ये। फिर से आप लोग देख सकते हैं वही मैप है गाइस। मैं कोई फेक वीडियो नहीं बनाता हूँ, रियल वीडियो बनाता हूँ गाइस। मैं आपको बता दिया था कि संडे को मैं अपना फॉर्च्यूनर लेजेंडर और एक थार ऑर्डर किया था, तो उसको अब लोग अपने घर ले चलते हैं। इन्हीं दो कार का गाइस बस कमी था। तो मिलते हैं आपको घर पहुंचने पे गाइस। हमारा जो लेजेंडर है और थार है वो आ चुका है। और गाइस हमको डर लग रहा है कि इसको कहाँ पे रखा जाए, चोर और बहुत घूम रहे हैं इस समय इंडियन बाइक में। तो भाई हम लोग नीचे उतर चुके हैं गाइस। अगर आप लोगों को चाहिएगा तो उस वाले घर पे भी हम लोग 4 लैम्बोर्गिनी रख देंगे। और अभी मैं ऑर्डर कर दूंगा, पहले ये गाड़ी हम लोग उतार लेते हैं। तो गाइस अभी हम अपना फॉर्च्यूनर लेजेंडर उतार दूंगा, इसका काट टूट चुका है क्योंकि लैम्बोर्गिनी वाले से एक्सीडेंट हो गया था। अभी हम अपना महिंद्रा थार उतारते हैं गाइस। तो गाइस अभी हम अपना थार और फॉर्च्यूनर दोनों नीचे उतार चुके हैं। और 4 लैम्बोर्गिनी भी मैं ऑर्डर कर देता हूँ मैप के जरिए। और 4 लैम्बोर्गिनी गाइस ऑर्डर हो चुकी है गाइस। अभी फ़ोन आया था, उन्होंने कहा है कि आपकी लैम्बोर्गिनी कल 12 बजे रात को पहुँचेगी, वो भी गोवा में। तो गाइस जुड़े रहिएगा रात को 12 बजे, फिर हमारा नेक्स्ट वीडियो तैयार हो जाएगा और हम लोग लेने चलेंगे अपनी ट्रक से। ट्रक को गाइस मैं भी अपने जादुई फ़ोन से यहाँ प्रकट कर लूँगा। तो गाइस हमारा ट्रक यहाँ पे है और हम लोग चलते हैं सोने। कल हम लोग चलेंगे इसको लेने। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। थैंक यू।